यह टेबलेट कफ केयर टेबलेट है, कोल्ड एंड फ्लू के लिए है, जिसमें डेस्ट्रोमेथॉर्फन, हाइड्रोब्रोमाइड, फेनाइलफेरिन और हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरफेरिनामाइन स्मेलेटेड टेबलेट मिला हुआ है। ये क्विक रिलीफ देता है। ये कॉमन कोल्ड के लिए, साइनोसाइटिस के लिए है और एलर्जी के लिए है, ओस्टाइटिक मीडिया के लिए है। बहुत अच्छी टेबलेट ये मानी जाती है, जिसके लिए जुकाम, खांसी, सर्दी हो खाएं तुरंत रिलीफ मिलेगा। थैंक यू गाइज।